Good morning, students. How are you all? Good and fine. Today we are going to talk about chapter number 4, How the Little Kite Learned to Fly. This is a very interesting poem. This poem is very inspiring, written by Catherine Pyle. This poem will teach us how to achieve our goals in our life with courage. So first of all, we are going to do the word meaning of this poem. Tranquil means peaceful, यानी आरामदायक. Stirred, moved, trembling, shaking slightly in fear, डर के मारे कांपना. Whirling, moving quickly in circles, तेजी से घूमना. Steadily, लिटिल बाय लिटिल, थोड़ा थोड़ा करके. थ्रिल्ड, फेल्ट हैप्पी, खुश होना. नाउ स्टार्ट रीडिंग द पोएम line to line with explanation. I never can do it, the little kite said, as he looked at the others high over his head. I know I should fall if I tried to fly. Try, said the big kite, only try, or I fear you never will learn at all. But the little kite said, I am afraid I will fall. The big kite nodded. Ah, well, goodbye. I am off. And he rose toward the tranquil sky. इस स्टैंजा में जो छोटा पतंग होता है, छोटा काइट होता है, वो कहता है कि आई नेवर कैन डू इट, मैं इसे कभी भी नहीं कर सकता, यानी मैं ऊंचाई पर नहीं उड़ पाऊंगा. द लिटिल काइट साइड, लिटिल काइट जो है कहता है एज ही लुक्ड एट द अदर्स हाई ओवर हिज हेड, जैसे ही वह और पतंगों को अपने सिर के ऊपर से उड़ता हुआ देखता है बहुत ऊंचे पर. आई नो आई शुड फॉल इफ आई ट्राई टू फ्लाई, मैं जानता हूँ कि अगर मैंने उड़ने का प्रयास किया, बहुत ऊंचाई पर उड़ने का प्रयास किया, तो मैं गिर जाऊंगा. ट्राई, सेड द बिग काइट, ओनली ट्राई. जो बड़ा पतंग होता है उसको करेज करता है, उसको साहस दिलवाता है, उसको समझाने की कोशिश करता है कि तुम प्रयास करो और प्रयास करो. और आई फियर यू नेवर विल लर्न एट ऑल, और मुझे डर है कि अगर तुम साहस नहीं लेके आओगे, प्रयास नहीं करोगे, तो तुम कभी भी सीख नहीं पाओगे. इतनी ऊंचाई पर उड़ना कैसे सीखोगे. बट द लिटिल काइट सेड, लेकिन लिटिल काइट जो है वो कहता है आई एम अफ्रेड आई विल फॉल, मुझे डर लगता है कि कहीं मैं गिर ना जाऊं. द बिग काइट नोडेड, नोडेड मीन्स सिर हिलाना. बड़ा काइट जो है उसको समझाते हुए अपना सिर हिलाता है. वेल, ठीक है, गुड बाय, और वो उसको अलविदा कहता है. आई एम ऑफ, मैं जा रहा हूँ. एंड ही रोज टुवार्ड द ट्रैंक्विल स्काई, ट्रैंक्विल मीन्स पीसफुल, तो वो जो है पीसफुल आसमान की ओर आगे बढ़ जाता है, उड़ जाता है. नेक्स्ट स्टेंजर. देन द लिटिल काइट्स पेपर स्टार्ड एट द साइड and trembling he shook himself free for flight, first whirling and frightened, then braver grown. Up, up he rose through the air alone, till the big kite looking down could see the little one rising steadily. इस टेंजा में क्या है, जब वो देखता है कि बड़ा पतंग उसको छोड़कर चला जाता है और ऊंचाई पर उड़ जाता है, उससे आगे बढ़ जाता है, तो इस दृश्य को देखकर जो ये काइट होता है, छोटा काइट होता है, इसका जो कागज़ होता है, जिस कागज़ से इसको बनाया गया है, वो क्या करता है, हिलता है, मूव करता है. एंड ट्रेम्बलिंग ही शूक हिमसेल्फ फ्री फॉर फ्लाइट, और वो कांपने लग जाता है, अपने आप को स्वतंत्र रूप से ऊंचाई पर उड़ाने के लिए वो अपने आप को कम पाता है, वो हिलने लगता है. फर्स्ट व्हीलिंग एंड फ्राइटेन देन ब्रेवर ग्रोन, पहले तो जब वो उड़ने का प्रयास करता है तो वो क्या करता है, घबरा जाता है, उसको डर लगता है और वो तेज़ी के साथ घूमता है. देन ब्रेवर ग्रोन,
और फिर वो जो है अपने अंदर साहस को लेता है, फिर उसके अंदर साहस बढ़ जाता है। अप ऊपर ऊपर, ही रोज थ्रू द एयर अलोन, और वो बहुत ऊपर चला जाता है हवा में, बिल्कुल अकेला आगे बढ़ जाता है। टिल द बिग काइट लुकिंग डाउन कुड सी द लिटिल वन राइजिंग स्टीडली। जब तक जो बड़े काइट होते हैं वो उसको नीचे की तरफ नहीं देख लेते। टिल द बिग काइट लुकिंग डाउन कुड सी द लिटिल वन राइजिंग स्टीडली। जब तक जो बड़े काइट होते हैं वो उसको नीचे नहीं दिखाई देते, जब तक वो ऊंचाई पर उड़ता रहता है। ओके, नेक्स्ट स्टेंजा। दे रेस्टेड हाई इन द क्वाइट एयर and only the birds and clouds were there. Oh, how happy I am, the little kite cried, and all because I was brave and tried. This is the third stanza. Then how the little kite thrilled with pride as he sailed with the big kite side by side, while far below he could see the ground and the boys like small spots moving round. जब ये काइट बहुत ऊंचे पर उड़ जाता है तो ये क्या करता है, बड़ा गर्व महसूस होता है इसको, बड़ा खुश होता है ये। ओके, थ्रिल्ड मीन्स फेल्ट हैप्पी, एक्साइटेड, तो इसको बड़ी खुशी होती है कि मैं इतनी ऊंचाई पर उड़ सकता हूँ। एज ही सेल्ड विद द बिग काइट साइड बाय साइड, और वो क्या करता है, बड़ी बड़ी जो काइट्स होती हैं उनके साथ साथ में ही वो उड़ता है। अब उसने उड़ना सीख लिया, वो बहुत ज़्यादा खुश है। वाइल फार बिलो ही कुड सी द ग्राउंड एंड द बॉयज लाइक स्मॉल स्पॉट्स मूविंग राउंड, और वह इतनी ऊंचाई पर चला गया है कि वो जो है ज़मीन से बहुत दूर चला गया है। और जब वो नीचे देखता है तो क्या देखता है कि जो लड़के जो हैं काइट्स को उड़ा रहे थे वो उसको छोटे छोटे निशान की तरह उसको घूमते हुए नज़र आते हैं। क्योंकि जब हम कोई भी चीज़ को हम दूर से देखते हैं तो हमें वो छोटी दिखाई देती है। लास्ट स्टैंजा। दे रेस्टेड हाई इन द क्वाइट एयर and only the birds and clouds were there. Oh, how happy I am, the little kite cried, and all because I was brave and tried. और ये ऊंचाई पर जब इसको लगता है कि हाँ मैंने उड़ना सीख लिया है, मैं भी ऊंचाई पर जा सकता हूँ, अपने अंदर करेज लेकर आया, ब्रेव लेकर आया, तो इसने ऊंचाई पर उड़ना शुरू कर दिया। और बहुत ऊंचे आसमान में बिल्कुल जहाँ पर शांत हवा थी, कोई हलचल नहीं थी, वहाँ पे ये रेस्ट करते हैं ऊंचाई पर। एंड ओनली द बर्ड्स एंड क्लाउड्स वर देयर, और वहाँ पर केवल क्या होते हैं, पक्षी होते हैं और बादल होते हैं। ओह हाउ हैप्पी आई एम, अरे वाह मैं कितना खुश हूँ। द लिटिल काइट क्राइड, और वो खुशी के मारे वो थोड़ा सा रोने भी लगता है। और वो चिल्ला कर कहता है, वो रो कर कहता है इस बात को कि मैं बहुत ज़्यादा खुश हूँ, उसके खुशी के आंसू निकल आते हैं। एंड ऑल बिकॉज, और ये सारा जो है कैसे हुआ, मैं कैसे उड़ पाया। आई वॉज ब्रेव, क्योंकि मैं बहादुर हूँ। एंड ट्राइड, और मैंने प्रयास किया है। ओके, नाउ ही गैदर्ड करेज एंड स्टार्टेड फ्लाई इन द स्काई। Moral of the story: to achieve our goal, it is very important to have courage in us for this, and it is also very important to make efforts for it. Okay, students, I hope you have understood this poem very well. Goodbye. Have a nice